નમસ્કાર મારા વાલા વિદ્યાર્થી મિત્રો સ્વાગત છે તમારું આજે વાત કરીશું ધોરણ છમાં આપણી નવીન સ્વ અધ્યાન પોથી જે આપવામાં આવેલી છે તેમાં હિન્દી વિષયનો પાઠ નંબર એક દયાલુ શિકારી જે વિદ્યાર્થી મિત્રો ભાગ નંબર એકના પાના નંબર એકાણુંથી એકસો બે ઉપર તમને મળી જશે જેના પાઠનું આપણે આ વિડિયોમાં સચોટ સાચો અને સંપૂર્ણ સોલ્યુશન કરવા જઈ રહ્યા છે તેના પહેલાં તમે ખાસ ચેનલમાં નવા છો તો ચેનલને મિત્રો અવશ્ય સબસ્ક્રાઈબ કરી વિડીયોને લાઇક અને શેર કરવાનો પણ ન ભૂલતા मित्रों पाठ एक जी चित्रा जी करी है दयालु शिकारी जो जेनी बात करिए तो प्रश्न एक है नीचे दिए गए चित्र को देखकर प्रश्नों के सही विकल्प चुनकर ये बॉक्स में उसमें सही का निशान कीजिए मित्रों तलग अलग अलग प्रकार नव चित्र आपेला है तधारे अपने प्रश्नों जवाब आपना प्रश्न मित्रों एक शिकारी की गोली हिरनी को कहाँ लगी तो मित्रों चार ऑप्शन आपेला है तम साचो ऑप्शन आश टांग पर दूसरा प्रश्न दयालु शिकारी चित्रवार्ता किस मूल्य पर आधारित है पशु प्रेम पर, पर आधारित है तीसरा प्रश्न दिल पसी जाना मुहावरे का सही अर्थ होता है दया आना चौथा प्रश्न शिकारी को पत्तावा क्यों होता है उसका जवाब सही है हिन्नी के हिन्नी की आंखों में आंसू देखकर पांचवा प्रश्न इनमें से कौन सा प्राणी जंगली नहीं है तो गाय उसके बाद मित्रों छठा प्रश्न है शिकारी को क्या क्यों संतोष हुआ और उसमें मित्रों आएगा हिरण को श्वास में खुश देखकर बराबर यहाँ मित्रों थोड़ा थोड़क में भूल थी है बराबर एट्ल के आज प्रेरण थी आप जवाब आशे यहाँ जो सी नंबर है ते सातवा प्रश्न छे दयालु शब्द को विलोम शब्द होता है निर्दयी और उसके बाद मित्रों आठवां प्रश्न है शिकारी क्यों शिकार करता होगा क्योंकि उसका व्यवसाय था उसके बाद मित्रों प्रश्न है निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए जिसमें पहला प्रश्न है शिकारी जंगल में क्यों जाता है उसका सही जवाब है शिकारी का व्यवसाय शिकार करना था इसलिए शिकार करने के लिए शिकारी जंगल में जाता है दूसरा प्रश्न हिन्नी की आंखों में आंसू क्यों थे उसका सही जवाब है शिकारी को गोली हिन्नी की टांग में लगी थी इसलिए उसे दर्द हो रहा था साथ ही उसने एक बच्चे को जन्म दिया था उसकी भी उसे चिंता थी इसलिए हिन्नी की आंखों में आंसू थे उसके बाद प्रश्न है तीसरा शिकारी अपने साथ क्या क्या लाया होगा और क्यों तो उसका जवाब है शिकारी अपने साथ बंदूक शिकार करने के लिए लाया था शिकारी ने धूप से बचने के लिए सर पर टोपी भी पहनी थी चौथा प्रश्न जंगल के प्राणी क्या क्या खाते होंगे उसका सही जवाब है जो प्राणी शाकाहारी हैं वह सब घास पेड़ की पत्तियाँ और अन्य चारा खाते हैं मांसाहारी प्राणी अन्य प्राणियों का शिकार करके उन्हें खा जाते हैं पांचवा प्रश्न हमें पशु और पक्षियों के प्रति कैसा भाव रखना चाहिए और क्यों मित्रों हमें पशु और पक्षियों के प्रति अच्छा व्यवहार रखना चाहिए क्योंकि उन्हें भी हमारा तरह अच्छे से रहना रहने का और जीने का अधिकार है प्रश्न तीन नीचे दिए गए शब्द वाक्य सही है या गलत लिखिए। पहला प्रश्न है शिकारी सावक को अस्पताल ले गया तो उसका ये वाक्य है वो गलत है दूसरा प्रश्न है शिकारी जंगल में शिकार करने के लिए गया तो ये सही है तीसरा अस्पताल में पुलिसकर्मी इलाज करते हैं गलत चौथा सावक का अर्थ बच्चा होता है सही पांचवा हिन्नी की आंखों में आंसू नहीं थे गलत उसके बाद मित्रों प्रश्न चार है निम्नलिखित शब्दों को संज्ञा के प्रकार के अनुसार लिखिए तो यहाँ मित्रों अलग अलग प्रकार की संज्ञा है आना प्रकार लिखिए तो पहलू व्यक्तिवाचक संज्ञा जमा दिल्ली कोलकाता हिमालय गंगा जातिवाचक में आ कलम पुस्तक हाथी कुत्ता भाववाचक संज्ञा में ईमानदारी लड़कपण वीरता और बुढ़ापा समूहवाचक शब्द में सभा सेना और जुलूस और द्रव्यवाचक संज्ञा में दूध सोना पानी और घी प्रश्न मित्रों पांच नीचे दिए गए चित्र को ध्यानपूर्वक देखिए और उसके आधार पर आठ से दस वाक्य लिखिए तो अँ मित्रों चित्र ने आधार आठ से दस वाक्य लिखा रहे तो मित्रों ये एक बगीचा का चित्र है यह सुबह का समय का चित्र है आकाश में पंछी उड़ रहे हैं दो लड़के कसरत कर रहे हैं एक लड़का और एक लड़की झूला झूल रहे हैं, पेड़ पर कुछ पंछी बैठे हुए हैं, एक गिलहरी कुछ खा रही है चित्र में एक तालाब दिखाई दे रहा है तालाब में बतके तैर रही है चित्र में कई पेड़ दिखाई दे रहे हैं पेड़ पर काफी फल दिखाई दे रहे हैं चित्र में सूर्य उदय होता दिख रहा है उसके बाद मित्रों प्रश्न छ नीचे दिए गए चित्र को देखकर उसके आधार पर कहानी का निर्माण कीजिए और योग्य शीर्षक देकर बोध लिखिए तो अँ अलग अलग चित्र मित्रों जु सको बराबर आजाद पंखी तो यहाँ विषय आप लखी सकी बराबर तो योग्य पेरू शीर्षक आप तो दयालु लड़का और पंछी और आजाद पंछी भी आप दे सकते हो आ, मित्रों लखीए तो एक दिन दर्श नाम का लड़का टहलने जा रहा था उसे रास्ते में एक चिड़िया दिखाई दी चिड़िया को चोट लगी थी दर्श उस चिड़िया को अपने साथ घर ले आया उस चिड़िया को उसने दवा लगाई और उससे पिंजरे में रखा दिया वह चिड़िया को समय से खाना और पानी देता है था कुछ दिनों में चिड़िया ठीक हो गई एक दिन दर्श ने बहुत सी चिड़िया को उड़ते देखा उसने अपनी चिड़िया को पिंजरा खोलकर उसको भी उड़ा दिया ताकि वह अपने साथियों के साथ खुश रहे उसके मित्रों बात बोध है आज़ादी सभी चीज़ों के को अच्छी लगती है तो मित्रों प्रश्न बोध थे अब प्रश्न साथ ये तो नीचे दिए कि मित्रों नाम के स्थान पर पशु और पक्षियों के चित्र ढूंढकर चिपकाइए तो मित्रों ते आ रीते चिपकामी सको स्क्रीनशॉट पाड़ी फोटो पे प्रिंट पर कटाई सको મોરનું ચિત્ર છે શી છે હાથી છે વાંદરો છે પોપટ છે બરાબર જીરાફ છે મગર છે કુકડો છે અને હરણ છે તો આ રીતે તમે પણ ચિપકાઈ શકો છો પ્રશ્ન 8 ની વાત કરીએ તો એનો ચિત્ર અ ઓર ચિત્ર બી કો ધ્યાન સે દેખકર ઉસકે નીચે دیے બંને મેસે પાંચ ભેદ કો ઢુંડકર મિત્રો લખીએ તો અહીંયા ચિત્ર એ આપેલું છે અને આ ચિત્ર બી છે હવે આના આધારે આપણે લખીએ તો ભેદિક છે ચિત્ર બી મે કૂતરા છે ઓર ચિત્ર એ મે કૂતરા નહીં હ दूसरा चित्र ए में मकान है और चित्र बी में नहीं है तीसरा चित्र ए में चिड़िया के तीन बच्चे हैं चित्र बी में दो बच्चे हैं चौथा चित्र ए में पानी में मछली है और चित्र बी में बत्तख तैर रही है चित्र ए में छोटी पतंग है और चित्र बी में बड़ी पतंग है यहां पच्छी प्रश्न मित्रों नव छह नीचे दिए गए एक एक चित्र को देखकर उसका वर्णन करके कहानी को पूर्ण कीजिए और उसे योग्य शीर्षक दीजिए तो शीर्षक आप ही सक है बातूनी कछुआ तो मित्रों अपने चित्र आधारित वर्णन करिए तो एक तालाब था उसमें कछुआ रहता था वह बहुत बातूनी था वहीं दो हंस भी रहते थे वे उसके अच्छे मित्र बन गए थे एक साल वहाँ बरसात बहुत कम हुई तालाब का पानी सूखने लगा हंसों ने कछुए के साथ दूसरे तालाब पर जाने का निश्चय किया वे एक लकड़ी ले आए और उसका एक एक सिरा अपने अपनी चोंच से पकड़ लिया बीच का भाग कछुए ने अपने मुंह से पकड़ लिया हंस हंसों ने कछुए से कहा भाई तुम रास्ते में बोलना मत बोलोगे तो लड़किया लकड़ी मुंह से छूट जाएगी और तुम नीचे गिर पड़ोगे दोनों हंस कछुए को देखकर उठने लगे रास्ते में एक गांव आया गांव के लोग इस प्रकार कछुए को देखकर लेकर उठते हुए हंसों को देखने के लिए जमा हो गए लोगों को देखकर कछुए से चुप न रह गया उसने बोला बोलने के लिए अपना मुंह खोला उसी समय लकड़ी उसके मुंह से छूट गई और वह जमीन पर गिर पड़ा और मर गया मित्रों प्रश्न दस छः उचित शब्दों शब्दों से खाली जगह भरिए और कहानी को पूरा कीजिए मित्रों शब्द छे खराब माप सो खा चूहा खेलने शेर नींद तो यधारे अपने मित्रों भरी सकी बराबर पेरी खाली जगह कि एक शेर था वह आराम से सो रहा था तभी एक चूहा आया चूहा खेलने लगा शेर की नींद खुल गई वह नाराज हो गया वह गरज कर बोला मैं तुम्हें खा जाऊंगा चूहा डर गया वह बोला मुझे माफ़ कर दो शेर ने कहा ठीक है मैं तुम्हें माफ़ करता हूं लेकिन दोबारा ऐसा मत करना अगर फिर से मेरी नींद खराब की तो मैं तुम्हें खा जाऊंगा चूहे ने शेर से वादा किया कि वह फिर कभी ऐसा नहीं करेगा और उसने शेयर की माफ़ी मांगी और चला गया मित्रों प्रश्न ग्यारह है दिए गए चित्र को ध्यान से देखकर नीचे वाक्यों को उचित क्रम दीजिए मित्रों तभी जो सको ससला काचबावाड़ी बात बराबर तो ये अपने योग्य शीर्षक आ रीते बराबर योग्य क्रम आपकी पहलो क्रम थे खरगोश और कछुआ अच्छे मित्र थे बीजू खरगोश और कछुए ने दौड़ लगाने की सोची ती खरगोश पेड़ के छाया में आराम करने लगा और चौथा कछुआ चलता था रहा और जीत जीत गया प्रश्न मित्रों बात निम्नलिखित कहानी को पढ़िए और रिक्त स्थान की पूर्ति कीजिए तो आइए मित्रों अपने कहानी ने प्यासा कौवा बराबर आ कहानी ने वाची है तो किसी एक जंगल में एक कौवा रहता था एक दिन उसे बड़ी जोर से प्यास लगी वह पानी की तलाश में बहुत दूर तक उड़ता रहा परंतु कहीं भी उसे पानी नहीं मिला जब वह बहुत थक गया तो उसे आखिर में एक घड़ा दिखाई दिया जिसमें थोड़ा सा पानी था उसने घड़े में अपनी गर्दन डाले लेकिन पानी की सत्ता तक उसकी चोंच नहीं पहुंच पाई तभी उसे एक उपाय सूझा वह पास पड़े कंकड़ उठाकर घड़े में डालने लगा पानी धीरे धीरे ऊपर आने लगा जब पानी ઉપર તક આ ગયા તો ઉષ્ને આપણી પ્યાસ બુજાઈ ઓર ઉઠ ગયા પ્રશ્ન મિત્રો તેર છે નીચે દે કે ચિત્રકો દેખર આપણે મિત્રકો કહાની સુનાઈએ તો અહીંયા તમે જોઈ શકો છો આ ચિત્ર આધારિત મિત્રો કહાની તમે બરાબર તમારા મિત્રોને છે એ મિત્રો જણાવવાની છે જે વાંદરા અને મગરવાળી કહાની છે તો આવી રીતે તમે પણ તમારું સ્વધ્યન પોથીની અંદર સોલ્યુશન છે એ કરી શકો છો અમે આશા રાખીએ છીએ તમને આપણા વિડીયો ખૂબ જ ઉપયોગી નીવડશે અને ખાસ મિત્રો વિડીયો ગમ્યો હોય તો લાઇક શેર અને સબસ્ક્રાઈબ કરવાનું પણ ન ભૂલતા